दोस्तों, अगर हमें अपना शरीर स्वस्थ रखना है तो हमें अपने दैनिक जीवन में आयुर्वेदिक चीज़ों का अधिक से अधिक सेवन करना होगा। आयुर्वेदिक नुस्खों का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, इसलिए ये काफ़ी पॉपुलर होते हैं। आयुर्वेद से शारीरिक कमजोरी से लेकर जॉइंटिस तक की बीमारी को ठीक किया जा सकता है। इस कड़ी में आज मैं आपको एक काढ़े के बारे में बताऊंगा, जिसके सेवन से हमारे शरीर को अनगिनत फायदे मिलते हैं। आइए जानते इसे कैसे बनाना है, कैसे पीना है और इसके क्या क्या फायदे होते हैं। इस काढ़े को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 3 से 4 लहसुन की कलियां, 1 गिलास दूध, 1 चुटकी यानी कि 1/4 चम्मच 1/4 हल्दी पाउडर, 1 चुटकी पिसी हुई काली मिर्च और मिश्री स्वाद अनुसार। एक पतीले में 1 गिलास दूध और लहसुन की कटी या फिर पीसी हुई कलियों को गर्म करें। जब दूध में उबाल आने लगे तो उसमें काली मिर्च का पाउडर और हल्दी पाउडर और मिठास के लिए मिश्री डाल दें। बताई गई मात्रा में डालें। जब ये मिक्सचर गुनगुने तापमान में रह जाए तो उसे छन्नी की मदद से छान लें और इस दूध को रात को सोने से पहले पी लें। दोस्तों, ये शरीर को जबरदस्त फायदे देता है। लहसुन और दूध के इस काढ़े को 1 हफ्ते तक लगातार पीने से उच्च कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में काफी मदद मिलती है और धीरे धीरे शरीर में अच्छे कोलेस्ट्रॉल बनना शुरू हो जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि लहसुन और दूध का कॉम्बिनेशन खून में थक्के नहीं बनने देता, जो दिल की बीमारियों से हमें कोसों दूर रखते हैं। रोजाना इस काढ़े को लेने से अर्थराइटिस से होने वाले दर्द, जोड़ों के दर्द, कमर बदन दर्द, हाथ पैर दर्द, गठिया दर्द, सूजन हो तो उसमें बहुत ही तेजी से और बहुत ही अच्छा काम करता है। इसमें काफी मात्रा में कैल्शियम और सूजन को कम करने वाले तत्व होते हैं, जो कि अर्थराइटिस, गठिया के मरीजों के लिए बेहद ही लाभदायक है। अगर आपको हमेशा बदन दर्द, जोड़ों में दर्द रहता हो तो इस काढ़े का सेवन आप पूरे बरसात कीजिए। इससे आपकी अर्थराइटिस, गठिया में होने वाले दर्द से भी निजात मिलेगा। दोस्तों, इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये पुरुषों की अंदरूनी पावर को बढ़ाने का काम करता है। ये शरीर में जबरदस्त ताकत भर देता है। इसके अलावा अगर आप अस्थमा का सामना कर रहे हैं तो हर रात सोने से पहले इस काढ़े को पीना चाहिए। लहसुन को एंटीसेप्टिक के रूप में जाना जाता है। आप अपनी बॉडी के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, साथ ही आपके पेट की प्रॉब्लम को कम कर सकती है। हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है ये काढ़ा। डायबिटीज से लड़ने में भी मदद करता है ये काढ़ा, लेकिन डायबिटीज में बगैर मिश्री के लें। मौसम के बदलाव की वजह से सर्दी जुकाम हो गया हो तो इसे लीजिए, जल्द ही आराम मिलेगा। दोस्तों, सिर्फ सेहत ही नहीं बल्कि आजकल अच्छा दिखना और त्वचा का सही तरीके से ध्यान रखना भी बहुत जरूरी है। इस काम में ये काढ़ा आपकी मदद करेगा। इसे लेने से चेहरे की चमक बढ़ जाएगी और चेहरे पे अगर झुर्रियां हैं तो झुर्रियां कम करने में मदद करेगा। दोस्तों, ये आपके बॉडी के टॉक्सिन्स को खत्म करता है। साथ ही आपको बता दें कि ये रोजाना इस काढ़े को लेने से लीवर के लिए भी बहुत फायदेमंद हो सकता है। अगर आपको नींद की बीमारी है तो रात को नींद नहीं आती हो तो इस काढ़े का सेवन आज से ही शुरू कर दें। बहुत ही अच्छी नींद आएगी और आपका दिमाग शांत रहेगा। खांसी से परेशान है तो आप इस काढ़े में 1 चम्मच शहद मिलाकर लीजिए। मिश्री की जगह शहद डाल के पीजिए, खांसी में आराम मिलेगा। आयुर्वेद के अनुसार ये दूध माइग्रेन के दर्द को भी कम करता है। जी हाँ, एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होने के कारण ये दर्द को दूर कर देता है। इस आयुर्वेदिक रेमेडी में बॉडी टिश्यूज और सेल्स को नया करने की क्षमता पाई जाती है। ये सेल्स की अर्ली एजिंग को रोकता है, यानी कि इसे लेते रहने से आप जल्दी बूढ़े नहीं दिखोगे, लंबे समय तक जवां दिखोगे। यह निमोनिया से लड़ने में काफी आपकी मदद करता है। इस काढ़े की मदद से महिलाएं और पुरुषों में होने वाली शारीरिक कमजोरी से भी छुटकारा पाया जा सकता है। दोस्तों, अभी बारिश का मौसम चल रहा है। बारिश के मौसम में वायरल रोग, बीमारियां बहुत तेजी से फैलती है। आप अगर इस काढ़े को लेते हो तो आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो जाएगा। जी, इम्यून पावर बूस्ट हो जाएगा, जिससे आपके शरीर को छोटी मोटी बीमारियां नहीं लगेगी। इसका सेवन बच्चों से लेकर बूढ़ों तक कोई भी कर सकते हैं, तो पूरे बारिश में इसका सेवन कीजिए। जैसे इसके फायदे हैं उसी तरह कुछ इसके नुकसान भी हैं। जरा इसके नुकसान देख लीजिए। दोस्तों, इस काढ़े में लहसुन मिलाया गया है, तो इस बात का ध्यान रखें कि ज्यादा लहसुन खाने से आपको रक्तस्राव की समस्या हो सकती है। इसलिए अगर आपकी कोई सर्जरी होने वाली है तो उससे पहले इस काढ़े का सेवन ना करें और लहसुन का भी सेवन ना करें। अगर आपको लहसुन से एलर्जी है तो इसके सेवन से आपको त्वचा संबंधी परेशानियां हो सकती है। अगर आपको लीवर से जुड़ी कोई समस्या है तो ज्यादा लहसुन का सेवन करने से लीवर को नुकसान हो सकता है।
इसलिए इस वीडियो में जितनी क्वांटिटी बताई गई है आप उससे ज़्यादा लहसुन का सेवन ना करें। लो ब्लड प्रेशर के मरीज इस काढ़े से परहेज करें क्योंकि इससे ब्लड प्रेशर और कम हो सकता है। तो दोस्तों इस बारिश में इस काढ़े का सेवन कीजिए और स्वस्थ रहिए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। मुझे आशा है कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कर देना और हौसला अफजाई के लिए जाते जाते वीडियो को लाइक करते हुए जाना। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।